हेलो गाइज वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो बर्तमान सकाळ 6टा हो गला एबे सोईकी उठिली तो टे फ्रेश है कि एक्सरसाइज करने को पड़ो। चलतु एक्सरसाइज करवा। बर्तमान मोर एक्सरसाइज सरी तो गाधोक जाऊँ केनाल गाधे आसवि तापर स्टूडियो रे पुणी काम अच्छी पुणी सारिया। तो चलतु वीडियो बन रुहतु कि आम बाइक छोट बाइक देखी पारे साइकेल मुझे जाए केमी चलिकी जाए। तो चलतु जा। तो मुझे भाविली आज बाइक नेबानी कहीं प्रदूषण टे बेसी हो प्राय मु बाइक चलैले तो से छोट प्रयास गोटे साइकेल रे जाऊँ। तो प्राय टाइम मु साइकेल यूज कर ना चलिकी जाए बाइक प्राय ये चलाइनी क्या बाइक चलैले पेट्रोल रेट हो बाइक चलैले पुणी प्रदूषण बढ़। तो लंग टूर जो बाइक जाए ना मुझे साइकेल ही ना चलिकी जाए। बहुत पानी कमी जाइए पूरा सुखीगला केनाल पानी सुखी जाइए लोक मैंने आसछन्ति माछ धरिया देखो साइकेल गाड़ी उठी थोड़ा माछ धरती लोक मैंने माछ धरती जोर मु गाड़ी सारी केते सी तो शीत लागुनी डिया मार पानी छिटकी होची खाली बर्तमान आम गाधुआ सरी जाइए। तो सकाଳେ गाधेबार मजा अलग बहुत 7टा गाधेलु बहुत बढ़िया लगे। तो टे सब दिन लेट गाधे जल्दी गाधेली छुआ कहले जल्दी गाधिया को तो बढ़िया लगे। तो नेक्स्ट प्रोग्राम कौन हो देखिए चलतु आकलु बस स्कूल जीवु ना ये स्कूल जी सकाल गाधे मत डाकिले।